दोस्तों, यदि आप भी हैं मेरी तरह एक यूट्यूबर और यूट्यूब पर बनाते हैं मोटिवेशनल वीडियो या फिर कोई एंटरटेनमेंट की वीडियो या कोई ऐसी वीडियो जिसमें आपको जरूरत पड़ती है छोटे छोटे लिटिल बिट साउंड क्लिप्स की, यानी कि साउंड इफेक्ट की, तो आज मैं आपको बताऊंगा मोबाइल से आप साउंड इफेक्ट कैसे डाउनलोड कर सकते हैं और YouTube की वीडियो में इस्तेमाल कर सकते हैं। और सबसे बड़ी बात, आपको कभी भी कोई कॉपीराइट नहीं मिलेगा। तो कुछ नहीं है, ये है मेरा मोबाइल और मोबाइल में हमें गूगल क्रोम ओपन करना है, वो भी डेस्कटॉप मोड पर। डेस्कटॉप मोड पर कैसे करते हैं, ऊपर 3 बिंदी पे क्लिक करेंगे, 3 डॉट पर, यहाँ पे देखिए डेस्कटॉप साइट लिखी हुई है। यहाँ पे अगर टिक लगा हुआ है मतलब डेस्कटॉप वर्जन है, टिक नहीं लगा हुआ है मतलब डेस्कटॉप वर्जन नहीं है। डेस्कटॉप वर्जन पर जाकर हम गूगल पे लिखेंगे YouTube ऑडियो लाइब्रेरी। ये देखिए मैंने यहाँ पे लिखा है, मैंने जूम करके बताया। सर्च कीजिए, पहला जो यहाँ पे जो सर्च पे पहली बार जो रिजल्ट आता है ऑडियो लाइब्रेरी का, इस पे हम यहाँ पे क्लिक कर देंगे। फिर ये इस तरह से पेज यहाँ पे नए ओपन होंगे। ये हमारा चैनल ओपन हो गया है। एक चीज ध्यान रखें, जब भी गूगल क्रोम पर आप ये करें तो आप अपने YouTube चैनल पे लॉगिन होने चाहिए। इसके बाद यहाँ पर देखिए 2 तरह के ऑप्शन आते हैं, फ्री म्यूजिक, इसकी बाद में कभी हम बात करेंगे। आज बात करेंगे साउंड इफेक्ट की। साउंड इफेक्ट पे हम यहाँ क्लिक कर देंगे। जैसे ही क्लिक करेंगे एक नया पेज यहाँ पे ओपन हो जाएगा। तो यहाँ पे देखिए ये सारे के सारे साउंड इफेक्ट आपको मिल गए। ये देखिए 3 सेकंड का है, कोई 17 सेकंड का, 20 सेकंड का, ये अलग अलग सेकंड के साउंड इफेक्ट है। इसके बाद वेपन्स के, वेदर के, मौसम के, हॉरर, सब तरह के यहाँ पे मिल जाएंगे। कैटेगरी आप यहाँ पे चूज कर सकते हैं। कैटेगरी पे हम यहाँ क्लिक करेंगे और यहाँ पर देखिए कितनी सारी कैटेगरी आपको मिल गई है। तो किसी कोई पर्टिकुलर कैटेगरी का साउंड इफेक्ट चाहिए तो आप उसी पे क्लिक कर दीजिए, वही आ जाएंगे। और अगर ऑल में आपको सर्च करना है तो यहाँ पे देख लीजिए, ये सारे के सारे आ जाते हैं। इसके बाद मैं आपको बता दूं कि ये जो साउंड इफेक्ट है, इनको आप ऐसे स्क्रॉल करके, बहुत सारे साउंड इफेक्ट है, आप यहाँ पे सामने से डाउनलोड कर सकते हैं। ये जो एरो है इस पे क्लिक करेंगे और ये जो है डाउनलोड करके आप किसी भी वीडियो में यूज कर सकते हैं। अब यहाँ पे बात आती है, कोई साउंड इफेक्ट आपने किसी वीडियो में सुना है, वो वीडियो किसी भी बड़े चैनल की हो सकती है, मैं नाम नहीं लेना चाहता हूं यहाँ किसी का, किसी भी बड़े चैनल की कोई वीडियो है और उस पर वो साउंड इफेक्ट आपने सुना है, उस साउंड इफेक्ट को भी यहाँ पे सर्च कर लीजिए। अगर आपको मिल जाता है तो ठीक है, और अगर आपको नहीं मिलता है तो मैं आपको बता दूं, बहुत सारे ऐसे भी चैनल्स होते हैं जो अपने साउंड इफेक्ट्स खुद से क्रिएट करवाते हैं। किसी भी जो साउंड इफेक्ट क्रिएट करता है उनको पैसे देकर अपने लिए पर्सनल क्रिएट करवाते हैं, या कुछ भी हो, वो उनके पर्सनल साउंड इफेक्ट होते हैं, वो तो आपको यहाँ नहीं मिलेंगे। लेकिन बहुत सारे लोकप्रिय और कॉमन साउंड इफेक्ट यहाँ पे आपको फ्री में मिल जाएंगे, जिनको आप अपनी वीडियो में यूज कर सकते हैं। अगर ये वीडियो आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक शेयर कर दीजिए। एक बात और, मैं इसी तरह की वीडियो हमेशा आपके लिए बनाता रहता हूं। चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिए, नोटिफिकेशन बेल को भी दबाइए ताकि नई नई वीडियो आपको मिलती रहे, कोई भी नई अपडेट आपसे मिस ना हो। मैं योगी योगेंद्र आपसे फिर मुलाकात करूंगा एक नई वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद।